एक तोता का बच्चा रेलवे पटरी पर एक नाशपाती का पौधा लगाता है और रोज उसे प्यार से पानी देता है। धीरे धीरे पौधा बड़ा पेड़ बन जाता है और उसमें ढेर सारे फल लगते हैं। तोता खुशी खुशी फल खाता है और पेड़ से उसकी गहरी दोस्ती हो जाती है। एक दिन अचानक एक गोरिल्ला आता है। तोता उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन गोरिल्ला पेड़ को उखाड़कर फेंक देता है। तोता उदास हो जाता है। अगले दिन उसी जगह एक नया पौधा निकलता है, लेकिन तोते की आंखों से आंसुओं की धार बहती है, क्योंकि आपने लाइक और